अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि मेरे दोस्त अहबाब सब्सक्राइबर्स सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का ख़ास करम है, मैं ठीक हूँ। और माशाल्लाह आपकी दुआओं के साथ, आपकी सपोर्ट के साथ एक नई वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ ये भी आपको वीडियो पसंद आएगी, तो लिहाजा भाई को सपोर्ट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट लाजमी कीजिएगा, क्योंकि आपके सपोर्ट करने से, सब्सक्राइब करने से भाई का हौसला बढ़ेगा। तो अब मैं आपको ज़्यादा नहीं तंग करूँगा, आप वीडियो देखें आगे।
इत्थे ही अस्सलाम वालेकुम। ये देखिए ये सांप प्रोले के बीच में आ गया था, फसल काट रहे थे तो बेचारा उसके आ गया था बीच में। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो लिहाजा सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और भाई को सपोर्ट करें। शुक्रिया। और इन तमाम चीज़ों का, इसराइल प्रोडक्ट्स का बाइकाट कीजिए। अल्लाह आपको ज़्यादा अता फरमाएगा।